एपो मेकर अपने ही स्विचेस का इस्तेमाल जो है वो यहाँ पे करता है। बाकी इसमें आपको अलग अलग 4 से 5 अलग अलग वेरिएंट स्विचेस के देखने को मिल जाते हैं, जिसको आप एपो मेकर की साइट पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो जौन से भी स्विचेस आपको पसंद है उन स्विचेस को आप एपो मेकर के जो कीबोर्ड है उसके साथ मंगा सकते हैं। बाकी अब इस वाले जो कीबोर्ड है उसके एक बारी साउंड चेक कर लेते हैं। सो इसकी साउंड मैं उस तरीके से कंपेयर कर सकता हूं जैसे यूजुअली रेड स्विचेस आपने साउंड सुनी होगी, काफी सटल रहते हैं, काफी ज्यादा चिक चिक पिक पिक नहीं होती एंड काफी डिसेंट साउंड हमें यहाँ पे मिलती है। तो वही साउंड हमें यहाँ पे इस कीबोर्ड के अंदर भी मिल रही है। सो जैसे मैंने आपको बताया कि ये आपका हॉट स्वैपेबल स्विचेस के साथ आता है, तो की पुलर से आप अपनी जो कीज हैं वो निकाल सकते हैं, जिसको आप कुछ इस तरीके से सीधा ऐसे प्रेस करेंगे और आपकी कीज जो है वो निकल जाएंगी। एंड अगर आप यहाँ पे चेकआउट करेंगे तो येलो स्विचेस हमें यहाँ पे एपो मेकर के जो स्पेशली आते हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। जो आपका टूल है उसको प्रेस करके कुछ इस तरीके से बाहर निकाल लेना है एंड आप यहाँ पे स्विच है उसकी लुक चेकआउट कर सकते हैं।